ये है कॉकटेल। इसका जो प्राइस है उसका लगभग 2500 के आसपास है। इसे आप देख सकते हैं, ये है लोटिनो। इसका जो प्राइस है वो 1500 के बीच है। गाइस आप देख सकते हैं, ये ऊपर वाला है कॉकटेल है। इसका जो पेयर है वो आपको 2500 में मिल जाएगा। देखिए एक कैसे फुर्तीला है। देखने में बहुत प्यारा लगता है कॉकटेल। साइड में से देख सकते हैं आप, काफ़ी सारे लोटेनो हैं। इसका 1500 के बीच से बीच आएगा प्राइस। और ऊपर में आप कॉकटेल देख सकते हैं, ये है इसका जो है ये मेल है। ये वाला ऊपर वाला वो मेल है। इसका मेल फीमेल का डिफरेंस उसका जो पंख है उसी से पता चलता है।